सभी जेट तेजी से उड़ते हैं, लेकिन ये बूढ़ा एरोप्लेन बूढ़ा होने की वजह से इसके पंखे भी साथ छोड़ देते हैं। मत जा, रुक जा। आज मैं मर गया भैया। एरोप्लेन तेजी से नीचे गिरने लगता है, लेकिन जब रेस शुरू हो रही थी तो छोटा एरोप्लेन गेट खोल के अंदर घुस गया था। छोटा एरोप्लेन बाहर निकलकर अपने बाप की जान बचाता बेटा मौज कर दी। और छोटा एरोप्लेन अपने बाप को तेजी से उड़ा कर ले जाता है। छोटे की स्पीड से स्टैचू का लहंगा उड़ जाता है। छोटा एरोप्लेन अपने बाप को रेस जिताता। कर्नल ये नजारा देखकर इतना खुश होता है कि एरोप्लेन को ऐसे दर्जन भर बच्चे पैदा करने का ऑर्डर देता है, जिसे सुनकर लेडीज एरोप्लेन अनुष्का शर्मा जाती है।